सूरजमुखी के बीजों में ज्यादा दिलचस्पी थी जो हमने घर में छोड़े थे। इसने एक बीज ली और उड़ गई। फिर इसने एक और बीज ले ली। उसके बाद कुछ अजीब हुआ। फुदकी ने हमारी रसोई की मेज ले ली और उसे घर के बाहर ले गई। यकीन नहीं हो रहा है ना? दरअसल वो चोर थे और हमारा घर चोरों ने लूट लिया। बाद में वो हमारी कुर्सी चुराने के लिए वापस आई और बेड भी बाहर ले जाने की कोशिश की। अच्छा हुआ कि वो दरवाजे से निकला नहीं। आखिरकार हमें इस घर की आखिरी कीमती चीज यानी बेड हटाना पड़ा ताकि हमारे घर में चोर न आए। साथ ही हमने घर में कुछ चूरा भी डाल दिया। उसके बाद हम